कफ रिलीफ टी बनाने के लिए अनार के छिलके, ये अनार है इसमें से बीज निकालिए और ये आधा अनार का मैंने छिलका ले लिया है। 2 अदद लौंग, 2 अदद दालचीनी के छोटे पीसेस, 1 बड़ी इलायची, 1 सब्ज़ इलायची, 4 अदद काली मिर्चें, हाफ़ टी स्पून ब्लैक टी यानी कि काली चाय की पत्ती, शहद आप खालिस भी ले सकते हैं या फिर किसी ब्रांड का, किसी भी अच्छे। 2 कप पानी ले लें। मैंने अपने पैन में पानी ले लिया है 2 कप। इसके साथ ही जितने भी मसाला जात हैं वो इसमें ऐड कर लेंगे। काली मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची और छोटी इलायची को अच्छे से खोल के उसके बीज अलग करके इसे ऐड कर देंगे। बहुत अच्छे से हम लोगों ने इसे पकाना है ताकि जो 2 कप पानी है वो 1 कप में रह जाए। वीडियो को एंड तक देखिएगा, यकीनन आपको बहुत पसंद आएगी और फ़ायदा भी होगा। अनार के छिलकों को छोटे छोटे कटिंग कर लें ताकि अच्छे से जो है इसका असर हमारे कहवे में आ सके। वीडियो अगर पसंद आए तो थम्स अप कीजिएगा और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। 10 मिनट तकरीबन इसे हमने पकने देना है। जी 10 मिनट हो चुके हैं। ये माशाल्लाह देख लीजिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। इसके साथ ही काली पत्ती की चाय इसमें ऐड कर देंगे, उसे भी 2 मिनट के लिए हम लोग पका लेंगे। और ये कहवा मसला हम लोग का तैयार हो रहा है। 2 मिनट में ये बेहतरीन सा तैयार हो जाएगा। इसे लाजमी आप सर्दी में पीजिए। 1 से 2 दफ़ा पियेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आपको किसी भी डॉक्टर ने रिकमेंड किया है एंटीबायोटिक मेडिसिन के लिए तो आप उसके रिप्लेस इसे लीजिए तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। वीडियो देख लीजिए। ये सर्व किया है मैंने अपने कहवे को। इसे पीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको फ़ायदा हुआ है। हाफ़ टी स्पून मैं इसमें हनी ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट और पसंद के मुताबिक जो है इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं। इसे मिक्स करें और गर्मा गर्म पीजिए। इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द अफाका होगा। मेरे नए व्यूवर्स देखने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें विद बेल, जिससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिलेगी। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो थम्स अप कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा वीडियो अगर आपको पसंद आई है। थैंक यू सो मच। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।